जी गाइस, तो क्या कहते हैं उसको, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं यहाँ पर कॉफ़ी मशीन लेने के लिए आई थी, ले ली है मैंने कॉफ़ी मशीन। और क्या कहते हैं उसको, अभी आपको दिखाएंगे घर जाके उसकी अनबॉक्सिंग, सब कुछ कैसे वर्क होता है। अभी तो मैंने कहते हैं पॉड्स लेने हैं इसके, जो खुद साथ होने चाहिए पॉड्स, तो वो लेने के लिए आएंगे। तो देखते रहो बीजी खान को। जी गाइस, उम्मीद है आपको मेरी वीडियोस पसंद आती होगी जी। और क्या कहते, आज मेरी छुट्टी थी तो मैंने सोचा कि चलो बाहर घूम के आते जी। कहाँ बाहर से घूम के आते, तो क्या कहते उसको, देखते रहो बीजी सोमी खान को। यहाँ पर मैं वेट कर रही हूँ मैकडोनल्ड्स। मैंने वो फ्रापे ही ऑर्डर किया था, तो चलो क्या देखते हैं कैसे लगता है ये फ्रापे कि नया बनाया है इन्होंने। ये देखिए कितना मज़े का लग रहा है। ओह माय गॉड, वो कितना अच्छा लग रहा है। अब पीती हूँ, बताती हूँ कि कैसा लग रहा है। अब इसमें स्ट्रॉ डाल लूँ जी। हम्म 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 हम्म, क्या बात है। बड़ा अच्छा लगा। दिस इज परफेक्ट। इन ऑफर लगाई थी 99 पेंस की। आई मस्ट से वेरी नाइस। देख रहे हैं ना किसको, हाय हाय खोद। देखते रहना किसको, बीजे सोमी खाना। भी मैं जा रही हूँ बाहर, कुछ चीज़ें लेनी थी वो भी ले लूँ, और कॉफ़ी की चीज़ें भी लेनी है। हाँ जी। मुझे मिलते हैं थोड़ी देर तक जी। तो सुबह का दिन है, दूसरे दिन सुबह का टाइम है। मैं बहुत ज़्यादा टायर्ड हूँ, आपको नज़र ही आ रहा होगा जी। तो मैं अलबत्ता क्या कहते हैं उसको, बाहर जा रही थी, कुछ सौदा लेना था। और क्या कहते हैं इसको, सौदा लेने के मराद है कि दूध, ब्रेड और एक्सेट्रा एक्सेट्रा चीज़ें लेनी थी। तो मैं चलती हूँ और आपको भी लेके जाऊंगी। आज संडे का दिन था, दिल ही नहीं कर रहा था कि तैयार हूँ, तो ऐसे भी कि सब मैंने रात को फिर काम पर चल जाना। तो क्या करें, देखते रहना किसको, बीजे सोमी खान। जरूर लाइक और सब्सक्राइब किया करें जी। जरूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किया करें, मिस ना किया करें मेरे व्लॉग्स को। देखते रहना बीजे सोमी खान को। यहाँ मैं आई हूँ BMM स्टोर, तो अभी अंदर कुछ चीज़ें लेनी थी जी। अभी मैं तैयार हो रही थी काम पर जाने के लिए, तो क्या कहते हैं उसको, नहा के निकली थी। तो क्या कहते हैं, देखते रहना किसको, बीजे सोमी खान को। उम्मीद है आपको मेरी व्लॉग्स पसंद आती होगी। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। अभी वाल स्ट्रेट कर लूँ तो फिर क्या कहते हैं इसको आपको दिखाती रहूँगी। बिकॉज मेरी रात की शिफ्ट होती है, तो नहा के निकली जो थोड़ी सी फ्रेश हो जाऊँ। तो देखते रहना किसको, बीजे समी खान को। बेसिकली गाइस, ये मैंने कॉफ़ी दिखानी थी आपको, नेस्प्रेसो की कॉफ़ी जी। और अभी चला के देखते हैं। इसमें मुझे लगता है कह रहे थे कि पानी डालना है, तो अभी पानी डाल लूँ इसमें। तो पानी कहते हैं डालना है साफ़ करने के लिए, तो ये पानी डाल दिया। इसको ढक्कन लगाते हैं और इसको प्लेस करते हैं सिक्योर। मेक श्योर इज सिक्योर। और इसमें ऐसे सिक्योर हो गया। अब इसको प्लग लगाते हैं, ओह माय गॉड, बिस्मिल्लाह। तो यहाँ पर ऐसे सीधा कर लेते हैं, इसको पहले सीधा कर लेते हैं। तो ठीक है, ये सीधा हो गया। अब इसका क्या करना था, इसका फिल्टर करना हमने, तो इसको ऐसे कर दिया। वाह, I'm so excited. मैं excited बहुत ज़्यादा हूँ for this coffee. Wow.
देखिए कितने कलरफुल लग रहे हैं। वाह, इसमें ये है, मैंने ऑर्डर किए थे। ये क्या था, कौन सा था, आय हाय, ये था एक्सप्रेसो, और ये था हेज़लनट मफिन, और got different ones. Oh, this is my favorite, caramel cookie. I think I'll go for this one. No, actually मैं वनीला कस्टर्ड पाई लूँगी। ठीक है, अब ये देखना है यहाँ पर, ये अब मैंने इसको ऐसे टाइट कर दिया ना। अब मैं इसके अंदर कप डालूँगी, ये कप डाल दिया, अब इसको दबाऊँगी। और देखिए कितने मज़े के लग रहे हैं ना। वाह, और स्मेल भी बहुत ही अच्छी आला आ रही है। और कस्टर्ड की स्मेल आ रही है। जी बहुत आला, और ये रंग कलरफुल हो गया तो मेरा किचन ज़्यादा ही अच्छा लगने लग गया। तो क्या कहते हैं उसको, हाँ, ये तार जो है ना बचेगा। बस डोंट फॉरगेट कि पानी भर के रखना, सो दैट प्रॉब्लम ना हो बाद में। इसके ऊपर हम क्रीम भी डाल सकते हैं, डालना चाहे। ठीक है, ये बनेगी, कितना नाइस लग रहा है। अब ये इधर से लेके आऊँगी। वो एक कॉफ़ी की प्याली हो, वो बता रही थी कि क्या कहते इसको, यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर्स थे। ये है एक्सप्रेसो, ये हेज़लनट मफिन हो गया, और ये ब्लू वाले भी है। ये ब्लू वाले जो है, ये भी कोई फ्लेवर है, अच्छा लग रहा है, और काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर है। और ये कैरमल कुकी जैसे आपको दिखाया है। तो मैंने अपने पसंद के फ्लेवर्स मंगाए, आप अपने पसंद के मंगा सकते हो। ऑनलाइन बहुत ज़्यादा वैरायटी होती है इनकी। और नेस्प्रेसो वेबसाइट पर जाए ना, नेस्प्रेसो, ये जैसे मैंने ये भी दिखा रही, कस्टर्ड पाई हो गया, और ये हो गया, और ये हो गया, काफ़ी अच्छे अच्छे हैं। तो ज़रूर देखते रहना बीजे सोमी खान को।